हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल राधा फैमिली स्टार में मैं आपका स्वागत करती हूँ। मैं हूँ राधा। तो आज मैं आप लोगों को बताऊँगी कि आलू के पराठे कैसे बनाते हैं, जिससे हमारे आलू के पराठे ना ही फटें और एकदम फूले फूले बनेंगे। और आलू के पराठों का नाम लेते ही सभी के मुँह में पानी आ जाता है। कोई भी मौसम हो, सर्दी हो या गर्मी, आलू के पराठे अच्छे लगते हैं, हर किसी को अच्छे लगते हैं। तो फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हमारे और भी वीडियो आप लोगों को देखने को मिले। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो इसको लाइक करें एंड शेयर करें एंड कमेंट करना मत भूलिए। तो चलिए, आलू के पराठों के लिए ये हमारे पास आटा 2 कटोरी है और मैं ये 2 लोगों के लिए बना रही हूँ। तो मैं अच्छा सा डो तैयार करूँगी। तो मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी नमक, थोड़ा सा ही करना है, मैं नमक ऐड ज़्यादा नहीं करना है। और इसको मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के हम एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। तो डो हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसको 15 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। इससे क्या होगा कि हमारे आलू के पराठे क्रिस्पी बनेंगे और अच्छे सॉफ्ट बनेंगे। और क्या होता है कि हमारे आलू के पराठों में जो साइड से आलू निकलने लगता है वो नहीं निकलेगा। तब तक हमारा डो अच्छे से सेट हो जाएगा 15 मिनट के लिए। तो तब तक हम अपनी आलू के पराठों के लिए स्टफिंग तैयार कर लेंगे। तो चलिए फिर हम स्टफिंग तैयार करते हैं। आलू के पराठों के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी आलू। ये 3 से 4 आलू हैं और ये बॉयल हैं और ठंडे हो चुके हैं। तो इनको हम मैश कर लेंगे। और हमें ज़रूरत पड़ेगी प्याज, हरी धनिया, अदरक और हरी मिर्ची। तो स्टफिंग के लिए हमारा ये है। और कुछ सूखे मसालों की ज़रूरत पड़ेगी। स्टफिंग हमारी तैयार है, आप देख सकते हो। आप इसको पूड़ी के साथ भी खा सकते हो, सादा पराठों के साथ भी खा सकते हो। अब हम इसको 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। डो हमारा सेट हो गया है अच्छे तरीके से। इसको हम एक बार और ऐसे कर लेंगे। तो डो हमारा सेट है एकदम। तो चलिए अब हम अपने आलू के पराठे बनाते हैं।